टीकमगढ़ शहर में आज चारों तरफ से कुकड़ू कू की आवाजें आ रही थीं। बेबी भरी दोपहरिया में लोग सोचने लगे कि भैया मुर्गा तो सवेरे 4 बजे बांग दे, भरी दोपहरिया में ये कुकड़ू कू की आवाजें कितने से आ रही। कहूँ भरी दोपहरिया में भुनसारो तो नहीं होगा। सो लोग जब अपने अपने द्वारे से बाहर कड़े और देखे कि इतने तो पुलिस लोगन को मुर्गा बना रही और संगे कुकड़ू कू भी बुलवा रही। नहीं आ रही आवाज बोलो जोर सड़क पे जो ठलुआ घूम रहे थे, जो मोटरसाइकिल पे सवार होके ते तफरी कर रहे थे, उनको रोके गए और पुलिस ने बाकायदा कलेक्ट्रेट के सामने चेकिंग करके उनको मुर्गा बनाओ, संग लठ बजावे की जगह कुकड़ू को बुलवाओ। नहीं आ रही आवाज बोलो जोर इसके अलावा पुलिस प्रशासन ने दुकानदारन को भी घेरे में लो। जो दुकानदार दुकान खोल के बैठे कोरोना कर्फ्यू के दौरान, उनको भी उनकी दुकान के सामने ग्राहकों के सामने मुर्गा बुलवाओ और कुकड़ू कू कराओ। बताओ पुलिस प्रशासन ने सख्त चेतावनी दी है कि सब जने कोरोना कर्फ्यू को पालन करवें। जिले में कोरोना संक्रमण की चेन को रोकने के लिए टीकमगढ़ कलेक्टर सुभाष कुमार द्विवेदी ने कोरोना कर्फ्यू को भी 8 मई की सवेरे 6 बजे तक के लिए बढ़ा दो है। टीकमगढ़ से सुधीर जैन, बुंदेली बौछार के लाने।